सलाम। मेरे आम का है बोल बाला, इसका जायका बड़ा निराला, जिसने भी खाए पूछने लगा भैया तू कहाँ का रहने वाला। महबूब तुझे सलाम। अब दिल लगाने की बात करो, आसाने की बात करो, पेश करते हैं मीठे रसीले आम, केवल खाने खिलाने की बात करो। होठों पे तेरा नाम मेरे महबूब तुझे सलाम। मेरे पास आइएगा, मीठे रसीले आम खाइएगा, मैं खिलाऊंगा बड़े प्यार से, लेकिन भैया मुझे बचाइए उधार से। धूप गिरी धरती पर तो धरती सुनहरी हो गई, अरविंद भाई सरवन्ना वालों को आम खिलाते खिलाते पूरी दोपहरी हो गई। मेरे महबूब तुझे सलाम। नारंग लाती है पत्थर से पिस जाने के बाद, यह मीठे रसीले आम मजा देते हैं एक बार होठों से लग जाने के बाद। तुझे सलाम। शक्कर से टक्कर है भैया, शक्कर से टक्कर, गर्मी में मीठे रसीले आम खाओगे मस्त मस्त हो जाओगे, मस्त मस्त।